अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम रिबॉन गाड़ी का कंप्रेसर का जो पुल्ली का बैरंग होता है वो चेंज करेंगे जी। ये गाड़ी हमारे पास आ गई है। सबसे पहले ये हमने इसका कंप्रेसर खोल लिया। कंप्रेसर का बैरंग रिप्लेस करने के लिए सबसे पहले हम इसका क्लच रिमूव करेंगे। ये आपको चेक कराते हैं जी बैरंग की क्या सूरत हाल है। पुल्ली को हम बैरंग वाले हिस्से से साफ करके इसे ग्रीस करेंगे। इसमें हम जो बैरंग इंस्टॉल कर रहे हैं वो जी जापानी बैरंग है नाची का। बैरंग इंस्टॉल करने के बाद हम इसको लॉक करेंगे। ये जी हमारे बैरंग की आवाज़ बिल्कुल ओके हो गई है। ये जी कंप्रेसर हमने कंप्रेसर के 4 काबले खोले थे। 4 काबले लगाएंगे, 2 ऊपर 2 नीचे। उसके बाद ये हमने फ़ैन खोला था। फ़ैन के 2 काबले लगाएंगे, एक लेफ़्ट साइड का एक राइट साइड का। ये हमारी फिटिंग मुकम्मल हो गई है। ये हमने ऑयल चार्ज कर दिया है। ये गैस डालने लगे हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारी गाड़ी ओके हो गई।